नमस्कार दोस्तों, घरेलू नुस्खे घरेलू उपचार चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको सूखी खांसी को किस प्रकार ख़त्म किया जाए उसके लिए कुछ नुस्खे बताने जा रहा हूं, जिसकी मदद से आप सूखी खांसी को ख़त्म कर सकते हैं। बलगमी खांसी के साथ साथ कई लोगों को सूखी खांसी भी आती है। सूखी खांसी में लोग खांसते खांसते थक जाते हैं, उनके फेफड़े तक दर्द करने लगते हैं, सांस उखड़ जाती है, दिल की धड़कन तेज हो जाती है। इसका सबसे बुरा प्रभाव तो उस समय पूरे शरीर पर पड़ता है जब खांसी का रोगी पूरी रात ही बैठकर खांसते खांसते काट देता है। ऐसे रोगियों के लिए ये नुस्खा है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, उससे आप इस खांसी को खत्म कर सकते हैं। तो उसके लिए आप 20 ग्राम गुड़ लेंगे और 20 ग्राम सरसों का तेल लेंगे। इन दोनों को मिलाकर किसी कांच या चीनी के बर्तन में रख दें। जब भी सूखी खांसी का दौरा पड़े तो उस समय 1 चम्मच खिलाने से रोगी को इससे लाभ मिलेगा, उसकी खांसी खत्म हो जाएगी। इसके अलावा खजूर का इस्तेमाल भी खांसी में अच्छा रहता है। जब भी किसी रोगी को सूखी खांसी लगे तो वह खजूर खाए, इससे उसे बहुत लाभ मिलेगा, इससे उसकी खांसी आना रुक जाएगा। इसके अलावा आप गाजर की मदद से और पालक की मदद से अपनी खांसी का इलाज कर सकते हैं। इन दोनों से आपने गाजर का रस लेना है और पालक का रस लेना है। 200 ग्राम गाजर का रस, 100 ग्राम पालक का रस, इन दोनों को मिलाकर पीने से सूखी खांसी में बहुत अधिक आराम मिलता है। ये एक आयुर्वेदिक नुस्खा है, इससे आपको बहुत अधिक लाभ मिलेगा और इससे आप अगर 2-4 दिन इस्तेमाल करेंगे तो आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा कि इससे आपकी अब खांसी कम हो रही है। तो दोस्तों, ये थे हमारे सूखी खांसी किस प्रकार रोकी जाए उसके लिए कुछ नुस्खे। इससे आपको बहुत अधिक लाभ मिलेगा। यदि आपको ये नुस्खे पसंद आए हों तो हमारी वीडियो पर लाइक कर दीजिए, हमारी वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और इस पर कमेंट कीजिएगा कि ये आपको कैसी लगी है। इसके अलावा हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। इस पे हम अच्छी वीडियो डालते रहते हैं, जिसकी मदद से आप बहुत से रोगों से लड़ सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।